लोग कहते हैं कि जिंदगी एक बार ही मिलती है, लेकिन मेरे विचार से तो बस मौत है जो एक बार मिलती है। जिंदगी तो हर रोज मिलती है। हमें भगवान हर रोज एक नया जीवन जीने का मौका देते हैं, हर रोज नई खुशियां देते हैं, एक अवसर देते हैं कुछ नया पाने का, कुछ नया करने का, खुशियां बांटने का और खुश रहने का। इसलिए जीवन एक बार नहीं, जीवन हर रोज मिल रहा है। उस जीवन को